अगर तुम्हारे भी गेम में माइक से प्रॉब्लम आ रही ना तो फ़ोन की सेटिंग सर्च में लाओ, ऊपर लिखो प्राइवेट DNS, सर्च लिख के सर्च कर दो। अगर गेम में वो प्राइवेट DNS की सेटिंग आती है तो ठीक, अदरवाइज सेकंड काम करो, प्ले स्टोर पे जाओ, एक्टिविटी लॉन्चर है उसको डाउनलोड करो। ये सर्च लिख के, इसको मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो आप भी डाउनलोड करो, ओपन करो। ओपन हो जाने के बाद इसका प्रोसेस चलने दीजिए। इसका प्रोसेस धीरे धीरे हो रहा है अपलोड। या ऊपर सर्च बार में जाके मोर टाइप करो, मोर टाइप करके सर्च कर दो। नीचे ये मोर की सेटिंग आ गई है, इस पर क्लिक करो। क्लिक हो जाने के बाद नीचे नीचे लिख रखा है एडवांस, इस पर क्लिक करो। प्राइवेट DNS सर्च करके इस पर लिख देना प्राइवेट DNS प्रोवाइडर होस्ट नेम, इसको करके DNS.Google लिख के सेव कर दो, सेव कर दीजिए।